वो गुड मॉर्निंग गाइस, क्या हाल चाल सभी के। ये आशा करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे, मेरी तरह मैं भी बढ़िया, सब बढ़िया। इस संसार में सारे लोग बढ़िया ही होने चाहिए गाइस। बाकी मौसम की ओर चलते हैं, क्या है मौसम में आज। और मौसम में ओ हो ठंडा बढ़ चुका है, ठंडा बढ़ चुका है। धूप बहुत कम आ रही है देहरादून में। यस, दून में थोड़ी धूप कम है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। बाकी फ्रेश व्रेश होके एकदम तैयार होके बैठ गया हूँ। बाकी अब टाइम है सीधे ब्रेकफास्ट का, और सीधे मिलता हूँ आपको ब्रेकफास्ट टेबल में। गाइस क्या हाल है, तो आ गया हूँ मैं सीधे ब्रेकफास्ट टेबल में। यस, और मेरे को दिख गया है बहुत गजब की चीज, और आप भी समझ जाए करो जब मेरी शक्ल ऐसी हो जाती है तो मेरे को क्या मिल गया है। बाकी जयपुर से आने के बाद कल मेरे को पराठा मिला था, एंड इट्स अ सेकंड डे, एंड पराठा फिर से मेरे पास आ गया है और इसमें लगा दिया गया है मक्खन। आज तो भाई गजब गजब, 2 दिन से गजब। मतलब मेरी डाइट अच्छी नहीं हो रही थी ना वहां पे यार, मैं कमजोर हो गया जयपुर जाके कमजोर क्या क्या हो गया गाइस। पराठे नहीं थे ना वहां पे, इसलिए मेरी डाइट का पार्ट है, इससे प्रोटीन मिलता है मेरे को। बाकी मिलता हूँ खाने के बाद सीधे आपको। गाइस तो वीडियो वगैरह एडिट कर ली थी दूसरे चैनल के लिए, और ब्रेकफास्ट करके मैं ऊपर आ गया था। और क्या बताऊं, इस ठंड के मौसम में कहीं निकलने का मन नहीं कर रहा है। और क्या बताएं, कल घूम के आ ही गए तो बार बार क्या घूमे। अभी तो पर जयपुर से आए, घर वाले बोल रहे घूमता ही रहेगा क्या जिंदगी भर, कुछ काम धंधा भी कर ले। बाकी कर रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ मैं। पढ़ोगे लिखोगे बनोगे ना बाप, वही वाली बात है। बाकी आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा बाहर का टूर। ऐसा कुछ लग रहा है, ऐसा कुछ लग रहा है। बाकी तो आपको पता ही है, मजे आ रहे हैं लाइफ में। कटोरी कुछ खाने के लिए मिले थे, अब खा लिया है। बाकी नीचे जा रहा हूँ वापस, देखता हूँ क्या है, कुछ चल रहा है चटर पटर, कुछ कॉमेडी हो रही है कि नहीं हो रही है। कॉमेडी बहुत ज़रूरी है लाइफ में। तो गाइस अभी बाहर निकल रहा हूँ घर से, फिलहाल देख के आता हूँ। आज 26 जनवरी है, आज जरा बाहर देखें कुछ कैसा माहौल चल रहा है, ठीक है ना। और दिखाता हूँ आपको थोड़ा सा कैसा है। तो गाइस मैं घूमते फिरते पहुंच गया हूँ अपनी नानी के घर, और देखो कौन है मेरे साथ। टैलेंटेड किड नंबर 2, जो सबसे तगड़े टैलेंटेड किड वाले हैं, जिसने बहुत ही मजे बांध दिए थे, अलग अलग प्रकार की साउंड निकालते हैं। और उनके भाई जो फोन चलाते हैं आज भी चला रहे हैं, और तीसरे भाई आ जाए हैं। ये भी बड़े गजब के बच्चे हैं यार, ये बच्चे मतलब मन के सच्चे और बहुत प्यारे। तो आप भी कुछ करके दिखाने वाले हो? हाँ, मैं फ्लिप मारूंगा। फ्लिप मार के दिखा दो आप, फ्लिप मार के। अरे वाह गाइस, देखा कैसे फिरकी की तरह घूमे हैं ये। ऐसा कृपया करके घर में ना करें, ये बहुत प्रिकॉशंस के साथ करे जा रहे हैं ये स्टंट। ये ओ गाइस ऐसे मत करो, ये बहुत फुर्तीले हैं, कृपया घर में ऐसी चीजें मत करना, ये बहुत प्रोफेशनल स्टंटर है। भैया मैं खाना छत पे मारूंगा, ये साइड पे। चलो ठीक है। बाकी गाइस आज ये लड़के ने कुछ करा है, आज जिंदगी में इसने पहला मेडल मार के आया है ये लड़का। आज मैं इसको, भाई आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो? मैं एलमेरी बल्लभपुर। बाकी भाई तुम आज लॉलीपॉप खा रहे हो, क्या बात, कैसी आवाजें निकालोगे इससे तुम? कुछ नहीं, आज कुछ नहीं। चटकारे तो लेके दिखा दे। गाइस सारे कॉमेडी है, सारे कॉमेडी है। बाकी आपको दिखाता हूँ जो भी छत पे होता है, ठीक है। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates. वाह यार, yeah bro, damn, yeah गाइस बहुत तगड़ा टैलेंट है ये लड़का। धका-धक फ्लिपे मार सकता है। दिल दिया गल्ला। गाइस बारिश आ गई है, बच्चे कॉमेडी करे जा रहे हैं, इसलिए मजा आ रहा है। ये देखो दंगल हो गया दोनों भाई पे दंगल हो गया। ओ भाई भाग गया एक। गाइस ये देखो, प्यार भाइयों का, प्यार दोनों भाइयों का। भाई ये डग्गी लपेट ले, मांझा के पैसे भरने पड़ेंगे। कैसे कैसे करके आपने खींच मारी है पतंग से, दिखा दो जरा सा। मैं दिखाता हूं, लेकिन मैं पतंग नहीं उड़ा रहा हूं, वैसे मैं दिखा रहा हूं। अरे वाह यार, भाई बड़ी गजब की पतंग उड़ाई भाई ने। वो सीधा ऐसे आ गया, हाँ, और ऊपर था, हाँ, मेरा नीचे नहीं, हाँ, साइड में हो गया। हाँ, जब मैं उठाई, हाँ, वो आगे आया एकदम से, वो उसने उठा दी एकदम, हाँ, और मैं लटका दी उसके ऊपर। गाइस फिर लास्ट में मैंने खींच मारी से तो नीचे गया। कैसे मारी खींच? गया एक्शन करके।
हाँ, और फिर पतंग कट गई। मैं इसकी काटी। पतंग काट दी भाई ने। बहुत अच्छी पतंगबाजी करते हैं ये हमारे मशहूर कैरी गांव के पतंगबाज है है ना। अपना नाम तो बताओ। मेरा नाम है अंश। अंश। टैलेंट है। आवाज निकाल के दिखाओ जैसे जैसे भैया ने निकाली। गाइस एक से बढ़कर एक टैलेंट, अगर मैं घर से बाहर निकलूं तो खोज ही खोज है टैलेंट की। बाकी सब मेरे से जुड़ना चाहते हैं, मेरे को लगता है अब सबका टैलेंट मैं बाहर निकलवा के दिखाता रहूंगा। जैसे पिछली बारी अपने भाई ने, फेमस है भाई, मेरी वीडियो के सबसे ज्यादा व्यूज भाई ने ही ला के दिए हैं। बाकी भाई भी अब निकालेंगे। भाई एक बारी और से निकाल दो। गाइस जिम में पहुंच चुका हूं और वहां से आ गया था नानी के घर से, कॉमेडी करके एंजॉय करके सीधे जिम जा रहा हूँ बेसमेंट से। आज ऊपर बारिश थोड़ी ज्यादा आ रही है, बाकी दिखाता हूँ आपको। नो डेज ऑफ, बारिश है, यस यस। Now I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you. गाइस जिम हो गया पूरा और भैया ने लगा दिया है शटर। हरी भैया और बाकी हमारी पूरी टीम यहाँ है और हमारे ट्रेनर साहब बारिश से बचते हुए भैया और भैया प्रोटीन डेडिकेशन तो है भैया। भैया कुछ बोलना चाहोगे आप? हाँ, सार्थक मेरा भाई बहुत बढ़िया है, यही मोटिवेट्स मी ड्यू टू हिम। बाकी बिलाल भाई भी खड़े हैं, आशीष भैया भी खड़े हैं। जिम हो गया। भैया नमस्ते। ठीक है, अरे भैया बाय बोल दो। चलो भैया मिलते हैं गाइस सीधे घर। फोन हमारा वाटर प्रूफ नहीं है। Speed, and then handbrake, drift, okay? बिलाल भाई ओह माय गॉड। गाइस ऐसे स्टंट घर में ना करे। बिलाल भाई हमारे बहुत प्रोफेशनल है, इन्होंने काफी मेहनत करी है इन सब चीजों में। बाकी यार बिलाल भाई मान गए, बिलाल भाई को बहुत गजब। भाई क्या ड्रिफ्टे मारे थे गाइस। भाई ने इतनी अच्छी जयपुर सीरीज डाली, तुम लोगों ने लाइक शेयर करा कि भाई? करा होगा प्यार तो है। बाकी भाई के साथ कल कुछ प्लान बन सकता है हमारा, दिखा सकते हैं हम आपको। बाकी सरप्राइज यार, चलो कोई नहीं काट देंगे। हो गाइस क्या ही दिन रहा, मजे आ गए घर में। उसके बाद नानी क्या मतलब स्वाद, और बच्चे तो बताए, बच्चे इज माय लव यार। छोटे छोटे बच्चे इतने प्यारे होते हैं, दिल के सच्चे होते हैं। बाकी गाइस जिम वगैरह सब हो गया था, डिनर हो गया, वहीं आके बैठ गया हूँ जहां पे वीडियो को एंड करता हूँ। फुल फन और कल का व्लॉग बहुत गजब होने वाला है, आपको सरप्राइज है। बाकी जाने से पहले कुछ मतलब ऐसी मैंने लिखा था क्या सोचा था, और वो बहुत अच्छा लगा मेरे को कि बारिश तू पढ़ते जा, बारिश तू पढ़ते जा, और जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उनके जीवन में खुशियां भरते जा। गाइस गुड नाइट।